ठीक है, ये अंगूठा देखिए ना सर। थोड़ा सा है लेफ्ट वाला। ये वाला पैर फिर से उठाइए, उधर से देखिए, उठाइए सीधा, उठाइए सीधा सीधा सीधा। इसमें कहीं दर्द तो नहीं आ रहा है ना? नीचे करिए, इस वाले को उठाइए, इसमें कहीं दर्द आ रहा है? उठाने में ठीक है, बढ़िया, ठीक है, सीधा जाइए, पेट के बल जाइए, पेट के बल आप रोक लीजिए सर। केवल आगे का मैम दर्द रह गया है ना आपका, फ्रंट में जो थोड़ा बहुत आ रहा था। हाँ, बाकी पीछे वाला जो उठाने में दर्द हो रहा था, हाथ पैर उठाने में दर्द हो रहा था, वो ठीक है। मतलब कि एकदम सही नहीं हो गया है, मतलब जिस हिसाब से हमको था उस हिसाब से बहुत कम हो गया है। सीधा आ जाइए, तो इस साइड गर्दन कर लीजिए सर, रोकिए। रिलैक्स रिलैक्स, एकदम रिलैक्स। ठीक है, छोड़िए। टाइट है, दर्द हो रहा है इधर? उधर नहीं हो रहा है, इधर बहुत ज़्यादा हो रहा है। इधर बहुत ज़्यादा हो रहा है। ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए। छोड़िए, इधर से आइए, छोड़िए, फिर से छोड़िए, रिलैक्स, ऊपर से ऊपर ढीला, साइड साइड में ये पैर में लीजिए, सीधा छोड़िए इसे, यहाँ रिलैक्स, लंबा सांस खींचिए, छोड़िए, पकड़े रहिए कस के, ठीक है। इस साइड आ जाइए सर, रुकिए, इस साइड आइए, ये वाला सीधा रखिए, ये वाला मुंह रखिए, गुड, ये वाला हाँ, रिलैक्स। सीधा करिए,